जय हिंद। आसाम में 1889 में डिगबोई नामक एक गांव में सबसे पहले कच्चा तेल पाया गया था। 1869 में रेलवे का कुछ काम चल रहा था आसाम में, तो वहां से एक हाथी गुजरा और उसके पैर में तेल लगा हुआ था। उसके पैर के निशान का पीछा किया गया तो आगे जाकर पाया गया कि कुछ दूर पर जमीन से तेल बाहर निकल रहा था। उसके बाद आसाम में बहुत सारे जगहों पर तेल पाया गया। इस तरह से इंडिया में सबसे पहली बार ऑयल को खोजा गया था। वीडियो थोड़ी सी जानकारी मिले लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।